لا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الحسين عليه السلام إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب صلى الله عليه عزیزان گرامی ایام ماہ محرم بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہے ہیں اور جیسے جیسے یہ لمحات گزرتے جاتے ہیں ویسے ویسے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے یقیناً یہی محرم سفر ہے جو ہماری قوم کو بچائے رکھا ہے اسی محرم و سفر کے صدقے سے ہماری قوم کا سر اونچا ہے ہماری عزت و آبرو ہے جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے بلا مبالغہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے یہ کربلا کا صدقہ ہے اس میں نہ کوئی رائے ہے نہ کوئی دو رائے ہے نہ کوئی شبہ ہے اور یقیناً ہم سب کو اس کی قدردانی کرنی چاہیے اور گویا یہ ہمارے اجداد سے اور ائمہ معصومین علیہ السلام اور ان سے علماء اور علماء سے ہمارے اجداد اور یہ امانت ہم تک پہنچی ہے اور ہماری بڑی ذمہ داری ہے کہ اس امانت کو آئندہ نسلوں کے حوالے کریں اور آئندہ نسلوں کو یہ آگاہ کرائیں کہ کربلا ہے کیا چیز کربلا سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے ہم اپنی زندگی کو کیسے کربلا کے سائے میں سنوار سکتے ہیں تو عزیزان محترم یہ تاریخیں مختلف ہوتی ہیں مختلف شہداء کا ذکر ہوتا ہے یوں تو کربلا میں صرف 10 محرم ہی کو تمام شہید ہوئے ہیں اور جو چند شہداء جو جناب مسلم نقیل اور بعض شہداء جو کربلا کے بعد شہید ہوئے ہیں جو واقع عاشورا میں جو 72 شہداء کا تذکرہ ہوتا ہے اکثر شہداء 10 ہی محرم کو شہید ہوئے ہیں مگر ہمارے پاس وقت کی کمی ہے شہداء زیادہ ہیں شہداء کا تذکرہ زیادہ ہے وقت بہت کم ہے لہذا صرف چند شہداء کا ہم تذکرہ کرتے ہیں اس کا معنی یہ نہیں کہ باقی شہداء نے کچھ کارنامہ انجام نہیں دیا دیکھیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی معروف شخصیت سامنے آ جاتی ہے تو غیر معروف شخصیتیں پنہا ہو جاتی ہیں یہ دو دو چار والی بات ہے ہم سے بارہا یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ جناب ام کلثوم کا تذکرہ کیوں تاریخ میں زیادہ نہیں آتا بھئی ظاہر سی بات ہے جب جناب زینب ان کے ساتھ رہی ہیں اگر جناب ام کلثوم تنہا ہوتی تو یقیناً جناب ام کلثوم کی سیرت اور ان کے خطبات اور ان کے بیانات اور ان کی جو سیرت اجاگر ہو کے سامنے آ جاتی مگر کیا کریں کربلا کی مجبوری ہے کہ سارے نور اکٹھا ہو کر دنیا کے سامنے پیش ہوئے جب سارے نور اکٹھا ہوتے ہیں وہاں کوئی نظر نہیں آتا یہ ام کلثوم کی سیرت کیا ہے جناب زینب کی سیرت کیا ہے جو سامنے آ گیا وہ نظر آ گیا اگر تیز بین نگاہیں اگر چاہیے تیز بین نگاہیں ہوں تو دیکھ سکتی ہیں کہ جناب ام کلثوم کا رول کیا رہا کربلا اور کربلا کے بعد تو عزیزان محترم کربلا کی ایک یونیکنس یہی ہے کہ جہاں پر 70 سالہ بوڑھے نے اپنے رول کو ادا کیا وہاں ششمہ بچے نے بھی اپنے رول کو ادا کیا یہی کربلا کی یونیکنس ہے یہاں کربلا ایک ایسا مارکا ہے
कि एक शहीद को भी करबला से अलग कर दिया जाए तो लगता है कि करबला अधूरी रह जाएगी। पूरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इंसानियत का गुलदस्ता बनाना चाहा तो दुनिया भर के कायनात के बेहतरीन फूलों का इंतखाब किया और गुलदस्ता बना के करबला में पेश किया। क़यामत तक ऐसा गुलदस्ता न बना है और न बनेगा। इसीलिए मासूम ने अर्ज किया कि मासूम की ज़बानी ये जुमला निकलना बहुत बड़ी बात है। शायद हम लोग अभी इस जुमले को हजम नहीं कर पाए, डाइजेस्ट नहीं कर पाए। अभी अंतुम व उम्मी, देखिये मैं कह रहा हूँ आसानी से, आप लोग आसानी से सुन रहे हैं। अगर जुमले की मारिफत हो तो आसानी से सुनना नहीं चाहिए था, मुझे भी आसानी से कहना नहीं चाहिए था। एक मासूम कह रहा है गैर मासूम के लिए बेअबी अंतुम व उम्मी, ये कोई मामूली चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है। बहरहाल करबला अपनी जगह एक यूनिक वाकया है, एक यूनिक मारिका है और इसके बाद कोई वाकया होने वाला नहीं है। और इंशाल्लाह ये तस्करा क़यामत तक जारी रहेगा और क़यामत में भी ऐसा, क़यामत तक अगर कहते हैं इसका मतलब है क़यामत के बाद ये तस्करा नहीं रहेगा। इंसानियत जब तक रहेगी, खुदा की खुदाई जब तक रहेगी, करबला का तस्करा बाकी रहेगा। इसलिए कि करबला में हुसैन ने खुदा की खुदाई को बचा लिया। अगर करबला में हुसैन ने कुर्बानी पेश न की होती तो फिर खुदा की परस्तिश कौन करता, खुदा की इबादत कौन करता, पैगंबर की सीरत पर कौन नजर डालता, ये मजलिसें कहां होती, ये दीन को रोशन करने का मौका कहां हासिल होता, ये हमारे दिलों को ईमान की जिला बख्शने का कहां मौका मिलता। बिल्कुल ये दुनिया अंधेर हो जाती अगर करबला में हुसैन की कुर्बानी ना होती। बहरहाल इसकी कदरदानी करना हमारे लिए बहुत जरूरी है। और इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि अगर किसी शहीद का तस्करा होता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो शहीद फला तारीख को उसकी शहादत वाकई हुई है। ये रस्म है दुनिया के मुख्तलिफ जगहों पे, थोड़ा थोड़ा तरह से इख्तलाफ के साथ रस्म होता है। कभी 6 मुहर्रम को किसी और शहीद का तस्करा होता है, 7 मुहर्रम किसी और शहीद का तस्करा होता है। इसका माना यह नहीं कि ये तारीखें जो उनसे मखसूस हो गई है, बल्कि सबकी शहादत 10 मुहर्रम को वाकई हुई है। ये हमारी मजबूरी है, ये जमाने की मजबूरी है। जमान छोटा पड़ जाता है, जमाना छोटा पड़ जाता है, करबला वालों का तस्करा बहुत वसी है। फिलहाल हम लोगों को जिंदा रखना चाहिए, क्योंकि वो अगर जिंदा है, करबला का तस्करा अगर जिंदा है तो हम जिंदा हैं। तो हमारी जिंदगी और हमारी बका करबला के तस्करे से वाबस्ता है। इसको माजी मत समझिए, इसलिए कि ऐसा माजी है जो हमारे हाल से ताल्लुक रखता है और हमारा हाल अगर न सुधरे तो हमारा आइंदा तारीफ नजर आएगा। तो ये कड़ियां ऐसी हैं जो एक दूसरे से मिली हुई हैं, इसको जुदा नहीं किया जा सकता। अगर हमारा गुज़श्ता अच्छा है, ताबनाक रहा है, तो हमारा सर हाल में बुलंद होगा। अगर आज हमारा सर बुलंद है तो क़यामत तक हमारी नस्लें आबाद रहेगी। तो अज़ीज़ान मोहतरम, करबला ये मत कभी सोचिए, कभी मत सोचिए कि हम करबला को क्या दे रहे हैं, हमारे पास है क्या जो दे सके। जनाबे ईसा अला नबीना व आलिहि व अलैहि सलाम की सिलसिले में मिलता है कि वही नाज़िल हुई जनाबे ईसा पर, ऐ ईसा मेरा शुक्र बजा लाओ, ऐ ईसा मेरा शुक्र बजा लाओ। जनाबे ईसा ने कहा शुक्रन लिल्लाह, फौरन ख्याल आया कि जिस जबान से मैं शुक्र बजा ला रहा हूं वो जबान भी तो अल्लाह की दी हुई है, उस शुक्र बजा लाने पर भी मुझे एक और शुक्र बजा लाना होगा। फिर कहा शुक्रन लिल्लाह, कब फिर वही ख्याल आया कि फिर अल्लाह की दी हुई जबान, अल्लाह की दी हुई गोयाई, अल्लाह की दी हुई कुव्वत इस्तेमाल कर रहा हूं, फिर उन नेमतों पर शुक्र बजा लाना चाहिए। तो हाथों को बुलंद किया जनाब ईसा ने, परवरदिगार मैं तेरा शुक्र बजा लाने से आजिज हूं। तो आवाज कुदरत आई, ऐ ईसा हकीकत यही तुम्हारा अर्ज हकीकी मानों में शुक्रिया है। तो गोया हम भी यही कह रहे हैं कि हुसैन हम तुम्हारा शुक्र शुक्रिया नहीं बजा ला सकते। ये कभी मत सोचिए कि हम करबला के लिए क्या दे रहे हैं, करबला के लिए क्या कर रहे हैं। ये मजलिसें इनको तो होना ही था, हम थोड़ी बर्बाद कर रहे हैं, हम थोड़ी बर्बाद कर रहे हैं, इनको तो होना था। अगर हम ना होते तो खुदा किसी और को बुला लेता। मैंने अर्ज किया खुदा फिरौन से भी काम लेना जानता है, तो हमारी औकात क्या है। अल्लाह जिससे अपने दीन को आगे बढ़ाने के लिए हर एक से काम ले लेता है, तो खुशबख्ती इसमें यह कि हम बर्पा कर रहे हैं। यह शुक्र का मकाम है कि हम मजलिसों को बर्पा कर रहे हैं। बहरहाल इसमें यह हमेशा ये हमारे जहनों में रहे
कि कहीं इसमें कोताही ना हो और कहीं ये ख्याल ना है कि हम हमारी वजह से हो रहा है। नहीं, ये हमारी वजह से नहीं हो रहा है, इसको तो होना था। हम हैं जो सआदतमंद हो चुके हैं, यहाँ पर हमारा हाथ लग रहा है, यहाँ पर हमारा वक्त लग रहा है, यहाँ पर हमारा पैसा लग रहा है, बस ये खुदा की तौफीक है। कहीं और खर्च होना था मगर यहाँ खर्च हो रहा है। मैंने कल की मजलिस में अर्ज किया, जो अल्लाह की राह में, यानी अल्लाह की राह में, हुसैन की राह तो एक ही है, अल्लाह की राह हुसैन की राह, हुसैन की राह अल्लाह की राह, तो जो हुसैन की राह में, जो अल्लाह की राह में दे दिए होते हैं वो बाकी है, वो फना नहीं होता। उसके अलावा जो हम खर्च करते हैं वो फना हो जाता है, वो खत्म हो जाता है। बहरहाल इसकी जिम्मेदारी का हमेशा एहसास रहे और हमारी आइंदा आने वाली नस्लों को बिलखसूस हमारी इन मजलिसों से आशना कराएं। बहरहाल एक बहुत बड़ा मसला है हमारा जबान का, ये बिलखसूस यूरोप अमेरिका में जहां रहते हैं लोग, उनके लिए जो आज गुफ्तगू हो रही थी, हमें कुछ अहबाब से ये बात सामने आई, मैंने अर्ज किया कि जबान जो मादरी जबान में इंसान जो समझता है वो दूसरी जबान में बहरहाल वो चीज नहीं समझेगा। दुनिया देखिए इस्तेमारी ताकतें होती हैं जो इंसान से जबान को छीन लेती हैं। जबान को छीन लेने का मतलब उनका कल्चर चला गया, उनकी तहजीब चली गई, खो देंगे सब चीज, धीरे धीरे दीन भी खत्म हो जाएगा। खुदा का शुक्र है फिर भी हम लोग आपस में इकट्ठा होते हैं, फिर भी आजादारी का सदका है कि हमारा दीन इसी आजादारी के तूफान से सालिम है। जबान, जबान बहुत अहम रोल होता है जबान का, जबानों पर जंगे होती है, किसी खास जबान को प्रमोट करने के लिए जंगे हुई है, तारीख आपके पेश नजर, मुझे दोहराने की कोई जरूरत नहीं है। तो क्यों कहा जाता है अरबिक लैंग्वेज अल्लाह की जबान है? नौजुबिल्ला अल्लाह कोई खास जबान रखता है? नहीं, कुछ कुछ न कुछ खास लताफत उसमें है जिसे अल्लाह ने चुन लिया है, जिस जबान पर अल्लाह ने, जिस जबान से अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया है। तो अरबी जबान से मिली हुई जबान है, फारसी जबान है, उर्दू जबान है, बहरहाल अरबी जबान से बहुत करीब जबानें हैं, उसका अहम रोल होता है। जब आप उर्दू से वाकिफ होते हैं तो, या फारसी से वाकिफ होते हैं तो अरबी आसानी से समझ लेते हैं, बहुत आसान होता है बनिस्बत उसके जो उर्दू से वाकिफ ही ना हो। तो बहरहाल जबान का बहुत असर होता है। मैं नहीं कहता कि जो उर्दू जबान जानते नहीं वो मजलिस में ना आए, हरगिज नहीं कहता। जो जबान समझते हैं अपने बच्चों को, मैं बिलखुसूस आइंदा नस्लों के लिए अर्ज कर रहा हूं कि उनको दो काम जरूर कीजिएगा। एक तो फिलफौर काम यह है कि किसी भी जबान, जो जिस जबान से वाकिफ है उस जबान में उन्हें करबला का मैसेज पहुंचना चाहिए किसी भी कीमत पर। मुहर्रम किसी भी महीने में आ रहा हो, जाहिर सी बात है हम तो मुहर्रम को पोस्टपोन नहीं कर सकते, हमारे प्रोग्राम को पोस्टपोन कर सकते, मुहर्रम को पोस्टपोन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये मुहर्रम और सफर, ये इस्लामी तारीखें माह कमरी यानी चांद पर डिपेंड होना, ये खुद इसमें एक हिकमतें हैं, जिसको बास हिकमत हम आप समझ सकते हैं, बास हिकमत शायद हम समझ ना पाए, इसलिए कि अल्लाह के अहकाम हर हुक्म को उसके फलसफे को समझना हमारे बस की बात नहीं है। इसीलिए हमारे यहां दो तरह के हुक्म आए हैं। एक हुक्म वो है जिसे मंसूसुल इल्ला कहते हैं, थोड़ा समय एक तालिब इल्मी ज़बान यूज़ कर रहा हूं, कोशिश करूंगा कि आप तक पहुंचा दूं। एक हुक्म ऐसा है जिसको मंसूसुल इल्ला कहते हैं, मंसूसुल इल्ला, इल्ला कहते हैं रीजन, मंसूस यानी जो नस सरीह तौर पर उसकी इल्ला बयान कर दी गई है, वो हुक्म जिसको मंसूसुल इल्ला कहते हैं, यानी इल्ला रीजन उसकी बयान कर दी गई है। मिसाल के तौर पर अल खमरो हरामुन, उसके बाद हदीस की जुमले है लिअन्नहु मुस्करुन, शराब हराम है क्यों? इसलिए कि वो मुस्कर है, मस्त बना देता है इंसान को, अल्लाह की याद से गाफिल कर देता है। तो रीजन उसका बयान कर दिया गया है। जब रीजन बयान होता है तो हुक्म को आम उम्मीद दी जा सकती है, हुक्म को आम किया जा सकता है, मतलब यानी जो शय इंसान को मस्त कर देती है वो शय हराम। बहुत तवज्जो चाहता हूं तालिब इल्मी ज़बान में मैं आज कर रहा हूं कि एक हुक्म ऐसा होता है जिसको मंसूसुल इल्ला कहते हैं, इल्लत उसकी बयान हो जाती है। तो उस इल्लत, जो हुक्म जिसकी इल्लत बयान हो, जिसकी रीजनिंग बयान की जा चुकी हो, फलसफा बयान किया जा चुका हो, उस हुक्म को उमूमियत दी जा सकती है, उसको आम कर सकते हैं। मगर कुछ ऐसे अहकाम है जिसका रीजन नहीं बयान किया गया। नमाज सुबह दो रकत है, क्यों नहीं मिलता है? बस लोग कहते हैं नमाज सुबह सुबह जो है आदमी की, आदमी चुस्त होता है तो वहां तो चार रकत होना चाहिए था, आठ रकत होना चाहिए था। जोहर असर में मामूला आदमी पचमुर्दा हो जाता है काम की वजह से, वहां तो दो रकत होना चाहिए था। अगर ये फलसफा होता
निशात में आदमी शौक से पढ़ सकता है, ये फलसफा होता तो सुबह 8 रकत होना चाहिए था, जोर में 2 रकत होना चाहिए, नहीं सुबह 2 रकत, जोर असर किया 4-4 रकत 8 रकत। यानी जब आदमी बिजी होता है, खुदा कहता है इसी वक्त अल्लाह की याद की तुम्हें जरूरत है, कहीं दिन के अपने कामों काज में इतना मगन मत हो जाओ, इतना मसरूफ ना हो जाओ कि खुदा की याद से गाफिल हो जाओ। आयतुल्लाह ब्रोजर्दी का जमाना है, बहुत बड़े आयतुल्लाह गुजरे, हजरत इमाम खुमैनी के उस्ताद रहे हैं। उन्होंने एक मरतबा मेंबर पे जाके लोगों से कहा कि ऐ लोगों, अब तक मैं तुमसे कह रहा था कि तुम मुवाहिद बनो, मुवाहिद यानि तौहीद, अल्लाह को एक मानना, अब तक मैं तुमसे कह रहा था कि मुवाहिद बनो, मगर अब तुमसे कहता हूं कि मुशरिक बनो। लोग बड़े मुंह खुल गए, जिनके खुले थे खुले ही रह गए, जिनके बंद थे बंद ही रह गए। भाई एक पर्चा है, मुश्तहिद है, वो मेंबर पर जाके कह रहे, अब तक मैं तुमसे ये कह रहा था कि तुम मुवाहिद बनो, मगर अब कह रहा हूं कि तुम मुशरिक बनो। फिर उन्होंने वजाहत की, कहा मुशरिक बनो के माने ये है कि अपने कामों काज में, अपने कामों काज में जरा सा खुदा को भी शरीक कर लो, इतना खुदा को मत भुलाओ, खुदा को शरीक कर लो, जब काम करते हो तो खुदा तुम्हें याद आए, याद आए खुदा के भी खुदा भी है, हिसाब किताब भी है, हम जब बोलते हैं तो मालूम हो कि भाई हिसाब किताब है, ये मीजान है तो वहां भी एक मीजान है, यहाँ डीलिंग चल रही है तो वहां भी डीलिंग है, वहां भी जवाब देना होगा। बहरहाल तो एक हुक्म होता है मंसूसुल इल्ला, इल्ला उसकी बयान हो चुकी है, इसको उम्मीद दे सकते हैं, मगर कुछ अहकाम, बल्कि बहुत से अहकाम वो ऐसे हैं जिनकी इल्लत बयान नहीं की गई है, रीजन नहीं बयान किया गया, फलसफा नहीं बयान किया गया। एक किताब लिखा है शेख सदूक ने, इल्लतुश शराइअ, शराइअ कहते हैं शरीयत की जमा, शरीयत में जो अहकाम है उसकी इल्लतें एक एक बयान की है। हालांकि अभी बहस करते हैं उलमा की, ये इल्लतुश शराइअ ताबीर में मुसामहा है, मुसामहा दर ताबीर, ताबीर में मुसामहा मतलब ये नहीं सही ताबीर नहीं है, एग्जैक्ट ताबीर नहीं है, होना चाहिए हिकमुश शराइअ, हिकमतें हैं, हिकमतें कई हो सकती हैं मगर इल्लत एक ही होती है, इल्लत एक होती है, रीजन एक, जब रीजन है तो उसका हुक्म भी बदल जाएगा। ये हिकमतें हैं जो बयान की उन्होंने, बाजा काम किए, रोजे का हिकमत क्या है, हज की हिकमत क्या है, नमाज की हिकमत क्या है, एक एक उन्होंने बयान किया। आप कभी कभी मुताला कीजिएगा, बहुत लुत्फ आएगा आपको कि भाई हज किस लिए वाजिब किया खुदा ने, जब हज के फलसफे को देखेंगे तो ताज्जुब होगा, भाई इतने फायदे हज में अल्लाह ने रखा है। जब नमाज वाजिब होती है तो कहते हैं 5 सुबह की नमाज होगी तो नमाज का असर जोहर तक होगा, जोहर उस नमाज का असर तब खत्म हो जाएगा, कोई हमारी जो रूह है बैटरी, चार्जेबल बैटरी है, डाउन हो जाएगी बैटरी, तो फिर आपको नमाज की जरूरत है जोहर की, जोहर की नमाज पढ़ेंगे फिर चार्ज हो जाएंगे आप, फिर उसका असर सिर्फ असर तक रहेगा, फिर डाउन हो जाएगी बैटरी, फिर आप असर की नमाज पढ़ेंगे तो फिर चार्ज हो जाएंगे आप, फिर उसका असर मगरिब तक होगा, मगरिब के बाद फिर ईशा तक होगा, ईशा का असर सुबह तक होगा, मगर नमाज जुमा का असर का एक हफ्ते तक बाकी रहेगा। इन अगर कोई नमाज जुमा अटेंड कर ले पूरे शराइत के साथ, इतना चार्ज होता है एक हफ्ते के लिए, उसके लिए काफी होता है। तब माह रमजान के रोजों का असर का एक साल तक बाकी रहेगा, एक महीना रोजा रख ले इंसान तो कम से कम एक साल तक वो सालिम है, उसका चार्ज बैटरी उसकी चार्ज रहेगी, मगर हज कर उम्र में एक दफा, यानी अगर सही मानों में एक दफा इंसान हज कर ले तो बस उसके लिए काफी है, जिंदगी समर जाएगी। तो हमारे यहां उसका क्या माना लेते हैं पता नहीं आप लोगों के, हम नहीं मानो, तो इंडिया पाकिस्तान में तो ऐसा ही होता है, जब बूढ़े होते हैं, जब सब काम खत्म हो गए होते हैं तब हज के लिए ख्याल आता है। तो हज है ही इसलिए कि आदमी जाएगा तो जिंदगी बदल जाएगी, तो जिंदगी ही ना रही तो बदलेगी क्या। तो हज असल में जवानों के लिए, जवानी में अगर इंसान हज करेगा तो उसका असर इतना होगा कि बाकी जिंदगी को अच्छी तरीके से इस्लामी जिंदगी गुजार सकता है। यानी यहां तक रिवायतों में है कि जो इंसान हज कर लेगा सही मानों में पूरे अरकान के साथ, गोया वो अभी मां के पेट से पैदा हुआ है, पूरे गुनाह उसके माफ हो जाएंगे, फिर उसे शाइस्ता नहीं है, उसे जेब नहीं देता कि फिर दोबारा गुनाह की तरफ रुजू करे। बहरहाल दो तरीके के अहकाम होते हैं, अहकाम एक मंसूसुल इल्ला, एक होती है गैर मंसूसुल इल्ला। जो मंसूसुल इल्ला जिसकी रीजन बयान किया जा चुका है उसके कम अहकाम है जिसका रीजन बयान किया गया है, मगर अक्सर अहकाम क्या है जिसका रीजन नहीं बयान किया गया है कि इस मसले में क्या है, इस मसले में ताबुद,
ताबुत के माने क्या है? इबादत गुजार बनना है, बंदगी करना है। हमारा काम है बंदगी करना। मौला इमाम चारों अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे लिए मुझे फख्र करने के लिए बस यही काफी है कि मैं खुदा का बंदा हूं। और क्या चाहिए इससे बड़ी फख्र की बात कि मैं खुदा का बंदा हूं। तो मौला हुसैन फरमाते हैं दुआए अरफा में, बहुत प्यारा जुमला है, इरशाद फरमाते हैं, इलाही मन वजदक माला फकद व मन फकदक माला वजद। ऐ परवरदिगार, जिसने तुझे पा लिया उसने खोया क्या? और जिसने तुझे खोया उसने पाया क्या? खुदा की कसम, एक ही जुमले में पूरी बंदगी इसी में, पूरी बंदगी का फलसफा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बस इसी जुमले में खुलासा करके बता दिया कि जिसने खुदा को पा लिया उसने सब कुछ पा लिया, कुछ खोया नहीं, और जिसने खुदा को खोया उसने कुछ पाया नहीं। तो बस अलीजान मोहतरम यही बंदगी है, इसी बंदगी के इर्द गिर्द हमें घूमना है। इससे कोई बड़ा फलसफा नहीं है, बहुत डीप में जाने की जरूरत नहीं है। मैं अर्ज के पास अहकाम के अगर डीप जाएंगे, मिसाल के हज पे, हज पे जाएंगे आप, जब लिबास एहराम पहनेंगे आप, तलबिया कहेंगे, तो 24 चीजें या बस मुश्तहदीन के नजदीक 30 चीजें हराम हो जाती है। उनमें से खुशबू का लगाना, खुशबू का इस्तेमाल, खुशबू का सूंघना हराम हो जाता है। भाई ये अजीब है, मुस्तहब है कि नमाज के वक्त इज्तिमा में जाते वक्त आदमी खुशबू लगाए, मगर जैसे आप हालत एहराम में है खुशबू का लगाना हराम हो गया, खुशबू का सूंघना हराम हो गया। और ये भी थोड़ा बहुत समझ लेंगे, मगर अगर बदबू आ रही है तो आप कराहत नहीं कर सकते, यानी नाक को नहीं दबा सकते, आपको बर्दाश्त करना होगा। ये समझ में नहीं आता भाई ये खुदा क्या चाह रहा है हमसे। इसका फलसफा की तरफ जाएंगे, डीप सोचेंगे तो कुफर के हद तक पहुंच जाएंगे। यहां रीजनिंग नहीं होती। यह सबसे बड़ा रीजन है कि खुदा देखना चाहता है कितनी बंदगी है तुम्हें, कितना टॉलरेंस है तुम्हें, कितना बर्दाश्त है तुम्हें, कितना खुदाई को मानते हो। जब मैं कहूंगा इस तरह की चीजें तब भी मानते हो, तब मानेंगे तुम बंदे हो। तो ये खुद एक बहुत बड़ा फलसफा है कि अपनी बंदगी का इजहार करना, अपनी बंदगी का अमली तौर पर दिखाना, ये खुद एक बहुत बड़ा फलसफा है। बस इसी चीज को समझाने के लिए अंबिया आते हैं कि देखो दुनिया और आखिरत दोनों को साथ लेकर चलो, इन दो के दरमियान बैलेंस बरकरार करो। बहुत से अध्ययन ऐसे हैं जो दुनियादारी को सब बता देते हैं, अच्छे कानून भी है दुनिया के, मगर आखिरत खोखली है उनके, कुछ नहीं है। कुछ अध्ययन ऐसे हैं जो आखिरत, मानवियत, रूहानियत सब कुछ बताते हैं, मगर दुनियादारी नहीं है उनमें। दुनिया के सिलसिले में मसाइल पूछो तो उनके यहां कोई जवाब नहीं मिलता। ये इस्लाम का यही तुर्रा इम्तियाज है कि दुनिया भी सिखाता है कि दुनियादारी करो तो कैसे करो, आखिरत के लिए भी आप बचा के रखो, दुनिया में जिस तरह जिंदगी गुजारो ऐसे गुजारो जो आखिरत भी तुम्हारी सुधर जाए। मौलाए कायनात नहजुल बलागा में इरशाद फरमाते हैं, वामल ले दुनिया कअन्नक तईशु अबदा, दुनिया के काम करो तो ऐसे करो गोया तुम्हें हमेशा इस दुनिया में रहना है। मस्जिद बनाओ तो पुख्ता बनाओ, 1000 साल, 2000, 5000 साल की इमारत होनी चाहिए, 10000 साल गोया नस्ले इस पर नमाज पढ़े। घर बनाओ तो आलिशान बनाओ, अच्छा बनाओ, ऐसा सोचो कि हमें रहना है यहां पर, टेम्पोरे नहीं है, कल परसों निकल के जाना नहीं है। दुनिया के काम करो, वामल दुनिया कअन्नक तईशु अबदा, दुनिया के काम ऐसे करो गोया तुम्हें हमेशा यहां रहना है। वामल आखिरतक कअन्नक तमूतु गदा, अगर आखिरत के काम करो तो ऐसा करो गोया तुम्हें कल मरना है, ये सोच के करो गोया तुम्हें कल मरना है। अगर हमें खबर मिले कि जनाब इजराइल तशरीफ ला रहे हैं, कल आपका बुलावा है, तो क्या होगी हमारी कैफियत? जाहिर सी बात है जो नमाज कजा होती है कोशिश करेंगे कि उसको अदा कर दें, जो कर्ज लिया है कोशिश करेंगे उसको अदा कर दे, प्यार है जितना मैक्सिमम हो सकता है हम तैयारी करेंगे। ये मौत का दिन मुअय्यन ना होना, अलबत्त अल्लाह के नजदीक तो मुअय्यन है, हमारे नजदीक मुअय्यन नहीं है। मौत का दिन या वक्त मुअय्यन ना होना खुद एक बहुत बड़ा फलसफा है कि हर आन इंसान तैयार रहे। अगर मुअय्यन हो जाता, फिक्स हो जाता, जितनी चाहे गंदगी कर लेता भी उसके बाद आखिरी अजाम में वो तौबा कर लेता, चूंकि अल्लाह अरहम रहीम है, अल्लाह बख्श देगा, अल्लाह माफ कर देगा। तो ये ना मुअय्यन होना खुद एक बहुत बड़ा फलसफा है कि इंसान हमेशा तैयार रहे। तो अजीजान मोहतरम, दुनिया और आखिरत में बैलेंस बरकरार करे इंसान,
जनाब बहलोल दाना जिसको दुनिया दीवाना मानते थे, बहलोल दाना ने अमली तौर पर इस्लाम के उसूलों को समझाया। देखिए कभी होता है इस्लाम के शील बताना, नमाज इस तरह पढ़ी जाती है, रोजा इस तरह रखा जाता है, बाद तो नियतों में इतने सवाल आते हैं, मौलाना साहब ये नियत किसकी क्या हुई, नियत का ताल्लुक तो दिल से है, जबान से बोलने की जरूरत तक भी नहीं है। यानी इतना आपको मालूम हो कि आप क्या कर रहे हैं उसी को नियत कहते हैं। वुजू की नियत क्या है, जब आप वुजू फरमा रहे हैं आपसे किसी ने पूछा कि आप क्या कर रहे हैं तो फौरन बता सके मैं वुजू कर रहा हूं, यानी ये ना सोचे भाई क्या कर रहा था तो मालूम है कि आप वुजू नहीं कर रहे हैं, तवज्जो रहे आपकी, यानी आपकी जहन में ये रहे कि क्या कर रहे हैं। आपकी नमाज पढ़ने से पहले मालूम हो कि आप नमाज सुबह पढ़ रहे हैं, दो रकात है नमाज सुबह पढ़ने जा रहे हैं, फुराता है या जमात है, इतना आपके जहन में, तो इसी को नियत कहते हैं। ये शील है, इस पर ज्यादा अगर इसमें कमी भी होना अल्लाह माफ करने वाला है। मैं नहीं कहता कि इसमें कमी करें, मैक्सिमम देखिए जो नमाज है वाजिबात को अदा करें उसको तो करना ही है, मुस्तहब की तरफ कोशिश करें, क्योंकि रिवायतों में है कि जो नमाजें मुस्तहबात का रोल ये होता है, मुस्तहबात जब वाजिबात में कमी रह जाती है तो मुस्तहबात पूरा कर देते हैं। जो नमाज शर्त नहीं पढ़ रहा है कोशिश करें नमाज शर्त पढ़े। मौलाना कहना तजुल्लाह आलम फिर इरशाद फरमाते हैं कि दीन के काम करो तो अपने से बरतर को देखो, दीन के काम करो तो अपने से बरतर को देखो, वो किस तरह कर रहा है मुझे भी करना चाहिए। दुनिया के काम देखो, दुनियावी चीजों को देखो तो अपने से कमतर देखो, सुकून मिलेगा। ये मत देखो बिल गेट्स के पास क्या है, मर जाओगे रात भर नींद नहीं आएगी। ये देखो कि हमसे जो हमारे पास है दूसरे के पास नहीं है तो खुदा का शुक्र है, उसके पास नहीं है मेरे पास है, ये देखो सुकून मिलेगा। बस दुनिया इसी का नाम है। तो अजीजा ने मोहतरम दुनिया और आखिरत में बैलेंस बरकरार रखना है। बहलोल दाना जिसको दीवाना कहते वो समझा रहे हैं कि बैलेंस किस तरह होता है। एक मरतबा आते हैं, एक बड़ी लकड़ी पड़ी हुई है, एक सरे को उठाते हैं, दूसरा सरा नीचे होता है, छोड़ देते हैं, दौड़ के दूसरे सरे पे पहुंचते हैं, उसको उठाते हैं, देखते हैं इधर का सरा नीचे हो जाता है, फिर पटकते हैं, इस तरफ आते हैं, फिर उठाते हैं, लोग तमाशा देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं भाई लोग। उसूलों को समझा रहे हैं, प्रिंसिपल को समझा रहे हैं, अपने अमल से शील को नहीं बता रहे, नियतें नहीं बता रहे हैं, नमाज किस तरह झुका जाता है, पीठ कितनी साफ होनी चाहिए, ये नहीं है इस्लाम। इस्लाम इस पर आप पूरी ताकत को सर्व मत कीजिएगा, असल पर सर्व कीजिए, उसूलों पर सर्व कीजिए, अगर वो बदल जाए तो ये शील कुछ काम नहीं आएगा। तो प्रिंसिपल को बता रहे हैं। कब पूछा किसी ने कि बहलोल क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हो, उन्होंने कहा देख रहा हूं कि दुनिया उठाऊं तो आखिरत चली जाएगी, आखिरत उठाओ तो दुनिया चली जाएगी। तो ये कह रहे थे और ये कर रहे थे अमल, और फिर उन्होंने कहा बीच में गए और बीच से उठाया तो दोनों सरे उठे, तो कहा ये है दुनिया भी ले लो आखिरत भी ले लो। अकलमंद वो होता है जो दुनिया भी होती है उसके पास आखिरत भी होती है। सलावत पढ़िए मोहम्मद मोहम्मद, दुनिया भी हो आखिरत भी हो, इस्लाम यही इसी का नाम है। किसी भी नबी की सीरत उठा के पढ़िए, किसी भी इमाम की सीरत उठा के पढ़िए, हालांकि वो वली या खुदा थे, दुनिया को पस्त जाना, दुनिया को हकीर समझा, यहां तक कि मौला कहना इरशाद फरमाया ए दुनिया चली जा, अली से दूर चली जा, मैंने तुझे तीन तलाक दे दिए हैं, यानी जिसके बाद रुजू मुमकिन नहीं है। यानी क्या है, दुनिया मुझे धोखा नहीं दे सकती। इंसान मैंने कल की मजलिस में अर्ज किया कि भाई अपने अहल व अयाल को सोच के इंसान करबला से रह जाता है, दुनियादारी उसके ताल्लुकात ऐसे होते हैं। जुबैर भाई इतना इतनी बड़ी शख्सियत, सहाबी रसूल, जंग में बहुत सी जंगों में फिदाकारी की उन्होंने, मगर अपने बेटे की मोहब्बत में मौला कायनात के खिलाफ खड़े हो गए। दुनियादारी, दुनियादारी बहुत अच्छी चीज है, मगर कहां तक, जहां तक अल्लाह इजाजत दे, जहां तक दीन का ताल्लुक ना हो, जहां दीन का ताल्लुक हो वह दुनिया खत्म हो जाएगी, इसलिए दुनिया लिमिटेड है। पता नहीं आपने इस मिसाल को सुना है नहीं सुना है, जनाब लुकमान, जनाब लुकमान के बारे में कहा जाता है कि जनाब लुकमान दुनिया के इंसानों में पूरे आदम से लेकर खातम तक और अब तक और पता नहीं क्यामत तक होगा या नहीं होगा, सबसे ज्यादा उम्र करने वाले जनाब लुकमान है, 4000 साल उनकी उम्र थी। मैंने अर्ज किया था एक मजलिस में, अदल दलील आला इमकान शय हुकू, यानी बेहतरीन दलील किसी चीज के पॉसिबल होने में उसका हो जाना,
एक चीज हो गई तो मतलब पॉसिबल है, यानी 4,000 साल किसी इंसान का जीना क्या है, पॉसिबल है। ये मिसालें हैं तारीख से, हम लोग क्यों नहीं तहकीक करते, हमारा नौजवान क्यों नहीं तहकीक करता, हम लोग कब तक दूसरों से लेते रहेंगे भाई, हमारी तरफ से तहकीक होनी चाहिए। जो इस्लाम ने हिंट दिए हैं इंसान को तहकीक की तरफ, किसी मजहब में नहीं दिए। मौला कहना 14 साल पहले बता रहे हैं कि मैं मुझसे पूछो सलूनी कबल अंत कदूनी, मुझसे पूछो इससे पहले कि मैं तुम्हारे दरमियान से उठ जाऊं, मुझसे पूछो, मैं आसमान के रास्तों को जमीन के रास्तों से बेहतर जानता हूं। बेहतर जानता है इसका मतलब है नहीं कि जमीन के रास्ते कम तक जानते हैं, यानी आसमान के रास्ते है ही बेहतर, यानी आसमान के रास्ते ज्यादा है, जमीन के रास्ते कम है, जमीन महदूद है आसमान वसी है, ये बताना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि जमीन के रास्ते कम जानते हैं आसमान के रास्ते ज्यादा जानते हैं, भाई फसाहत और बलागत का मुरक्का है। मौला कायनात फरमाया आसमान के रास्तों को मैं जमीन के रास्तों से बेहतर जानता हूं, यहां तक कि मौला फरमाते हैं मैं तुम्हें ये भी बता सकता हूं कि तुम्हारे घरों को इस समंदर के पानी से कैसे रोशन किया जाता है। मगर अफसोस पूछने वालों ने क्या पूछा, कि मेरे सर के बाल कितने हैं, मौला ने कहा मैं बता भी दूं तो क्या तुम वेरीफाई कर पाओगे, ऐसा सवाल क्यों पूछते हो जिसकी वेरिफिकेशन ना हो, कई चूंटियों की इसकी तादाद क्या है। तब मौला ने कहा खुदा की कसम मैं ये भी बता सकता हूँ इसमें नर कितने हैं और मादा कितने हैं, कुछ चूंटियों की तादाद पूछ रहे हो। नारा हैदरी, नारा हैदरी, सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो हम कहां जा रहे हैं, वली ये खुदा कहां ले जाना चाहता है, ये हमारी कमजोरी है। क्योंकि जनाब लुकमान 4,000 साल इनकी उम्र है, उनके बारे में बताया जाता है बेटे ने उनसे पूछा लुकमान हकीम, क्या कहते हैं लुकमान हकीम, वह जनाब लुकमान के बारे में बस यही काफी है कि उनके नाम का पूरा सूरा कुरान में मौजूद है। बहस है उलमा के दरमियान कि वो नबी थे या न थे, अगर नबी थे तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर नबी नहीं थे मैं कहूंगा ये उनकी ज्यादा फजीलत है, अगर नबी होते तो ज्यादा फजीलत ना होती, एक नबी का नाम कुरान में आ जाना कोई बड़ी बात नहीं है। नबी नहीं थे इसके बावजूद कुरान में नाम आया, उनकी हिकमत आमेज बातें आई, ये बहुत बड़ा कमाल है। तो अजीजो कभी किसी की बात को अल्लाह पसंद कर ले और कुरान का जुज बना दे तो जरूरी नहीं कि नबी हो, जो वली है खुदा होता है जो अल्लाह को पसंद आ जाता है उसके जुमलात को अगर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह के मुसलमानों पर वाजिब कर दे कि तुम्हें कम से कम 10 मरतबा इस जुमले को दोहराओ तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो अजीजान मोहतरम ये अल्लाह की पसंद है, अल्लाह जिसके जुमले को पसंद कर ले कुरान में जगह दे दे, पर मुसलमान मजबूर है कुरान पढ़े और ऐसी जगह जगह दे जहां भी 10 मरतबा देखिए दो रकात हर पहली दूसरी रकात में अल्हम्दुलिल्लाह वाजिब है, 5 वक्त की नमाजें हैं, 10 मरतबा कम से कम वाजिब है हर मुसलमान की जनाब अबू तालिब का जुमला दोहरा है। कहां तक भागोगे, कहां बचोगे, ये सबके लिए है, कहां बचोगे कहां तक भागोगे। तो जनाब लुकमान के हिकमत आने इस बातें कुरान में, मुझे तफसील में जाना नहीं है, सूरह लुकमान कभी उठा के पढ़िए, तर्जुमा पढ़िए, उसकी तफसील जरा देखिए कितनी बड़ी शख्सियत, क्या हिकमत आमेज बातें। एक बार उनके बेटे ने कहा बाबा मैं दुनिया देखना चाहता हूं दुनिया कैसी है, उन्होंने कहा अच्छा दुनिया देखना चाहते हो चलो मेरे साथ, कहा घोड़े पर सवार हुए खुद सवार हो गए बेटा पैदल चल रहा है, एक बस्ती में दाखिल हुए तो बस्ती वालों ने कहा कि ये कितना बेरहम बाप है खुद तो घोड़े पर बैठ गया और जवान बेटे को पैदल चला रहा है, कहा सुन लिया बेटा, कहा सुन लिया। दूसरे देहात में पहुंचे बेटा सवार बाप पैदल, तो लोगों ने कहा ये कितना बेरहम बेटा है बाप पैदल चल रहा है बेटा आराम से बैठा हुआ है सवारी पर, कहा सुन लिया बेटा, हाँ सुन लिया। कहा तीसरी जगह पहुंचे कहा दोनों पैदल चल रहे थे, तो उन्होंने कहा ये कितने अहमक है सवारी रखते हुए पैदल चल रहे हैं। कहा चौथे देहात में पहुंचे दोनों सवार हो गए, कहा कितने बेरहम है कि एक ही हैवान पर दोनों सवार हो जाते हैं। कहा देख लिया बेटा, कहा जिस हाल में तुम जिंदगी गुजारो जो कुछ तो अंजाम दो दुनिया तुमसे कुछ खुश है तो कुछ नाराज है, तो इससे बेहतर देखिए दर्द यहां है। उन्होंने फरमाया कि देखो लोगों को खुश करना बहुत मुश्किल है, इसके बजाय एक खुदा को खुश करने की सोचो, ये काम करो जिससे खुदा खुश हो, बस यही बंदगी है इसके अलावा कोई बंदगी नहीं। अंबिया यही सिखाने आए कि देखो जो तुम करते हो वो खुदा के लिए करो, यही सीरत अंबिया है।
कि खुदा के लिए करो। मतलब क्या है, खुदा ने हमें पैदा किया, इस जिस्म को अता किया, रूह को अता किया, नेमतें दी, सब कुछ नवाजा। अगर अमीन बनना चाहे, अमीन है ना हम लोग, अमीन बनना चाहे तो देखिए, अगर मैं आपको कुछ रकम देता हूं बतौर अमानत, आप रखेंगे अपने पास, क्या उस अमानत में आप खर्च कर सकते हैं? बगैर मेरी इजाजत के उस अमानत में आप खर्च नहीं कर सकते। कैसे खर्च करें, कितना खर्च करें, इजाजत देनी होगी। ठीक है, तो अल्लाह ने हमें पैदा किया, सब कुछ अल्लाह ही का तो है, ये अमानत है, वो है ये जिस्म हमारा, ये रूह हमारी अमानत है अल्लाह की तरफ से, तो हम इसको खर्च करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। किस तरह इस्तेमाल करें, अल्लाह की मर्जी चाहिए, तो अल्लाह की मर्जी कैसे जाने का, इल्मे फिक्र, बस इसी को इल्मे फिक्र कहते हैं, यानी अपने बदन के, अपनी रूह के इस्तेमाल का तरीका अल्लाह से जानने का नाम है इल्मे फिक्र। इसके अलावा और कुछ नहीं है, बहुत बड़ा फलसफा नहीं है, कैसे उठे, कैसे बैठे, कैसे सोए, कैसे खाएं, क्या खाएं, क्या ना खाएं, सब कुछ बताया जाता है इल्मे फिक्र में। और माशाल्लाह बहुत मेहनत करते हैं और पूरी मेहनतों का निचोड़ आपके सामने पेश करते हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम की तालीमात के तहत। तो बस इसी को इल्मे फिक्र कहते हैं, इसके अलावा कुछ और नहीं है। तो अभी तो बंदगी इसी का नाम है कि इंसान दुनिया में गुजारे तो किस तरह गुजारे। पैगंबर इस्लाम, मैंने कल की मजलिस में अर्ज किया कि यहां तक कि सुरमा लगाने के आदाब बताए हैं, पानी पीने के आदाब, खड़े होकर कब पीना है, बैठ के कब पीना है, कितना पानी है, कैसे पानी पीना है, कितना खाना है, खाने से पहले क्या करना है, खाने के बाद क्या करना है, कैसे सोना है, किस सिम्त में आपको सोना है, कौन से दिन में इस तरह की डिटेल मिलेंगी। आप सूरह नूर उठा के पढ़िए, नमाज का तरीका कुरान में मौजूद नहीं है। मैं फर्क बताने जा रहा हूं, देखिए इस्लाम किधर ले जाना चाहता है, पैगंबर हमें किधर ले जाना चाहते हैं और हम किधर जा रहे हैं, एक कंट्रडिक्शन को हम पहचाने। कुरान में नमाज का तरीका नहीं बताया, आकिम सलात बार बार बोला गया, नमाज को कायम करो, कैसे पढ़े? पैगंबर ने कहा सल्लू कमा राय तुमूनी उसली, नमाज ऐसे पढ़ो जैसे मैं पढ़ता हूं। इन्हें कुरान में नमाज का तरीका नहीं है, पैगंबर में छोड़ दिया, पैगंबर बता दो, तुम बता दो। मगर घर के अंदर कैसे दाखिल हो, दखल बाब कैसे करें, अगर मां बाप के बेडरूम में जाना हो तो कैसे जाएं, किस उम्र में बिस्तर अलग होना चाहिए, ये तफसील सूरह नूर में बता दी। एक एक पर्दा कैसे होना चाहिए, हिजाब औरतों का कहां से कहां तक होना चाहिए, कितना होना चाहिए, तफसील से बता रहे हैं। गुफ्तगू करें तो कैसे गुफ्तगू करें, एक औरत मर्द से गुफ्तगू कर रही है तो कैसे करें, एक मर्द औरत से गुफ्तगू कर रही है तो किस लहजे में बात हो, तफसील से एक एक आयत देखिए आप पढ़िए, पुराने बच्ची सूरह नूर में पढ़िए, 24वां सूरह है, तफसील से बता रहा है। तो मालूम है यहां तक कि दखल बाब के हिस्से बताया गया है कि जब भी पैगंबर खुद अमली तौर पर बता रहे थे कि एक मरतबा दखल बाब किया, किस लिए, का उनको इन्फॉर्म करने के लिए कि हम कोई आए हैं, बाहर आपके मेहमान हैं, दूसरी मरतबा दखल बाब करो ताकि वो प्रिपेयर हो जाए आपको एंट्री देने के लिए, आपको इजाजत देने के लिए, तीसरी मरतबा दखल बाब करो, अगर दरवाजा खुल जाए तो मतलब वो रेडी है, अगर दरवाजा ना खुले तो फर्ज हो वापस हो जाओ, इसमें तुम्हारी भलाई है। खैर ये उस जमाने का रस्म था, इस जमाने में आप टेलीफोन कॉल से आप अपॉइंटमेंट लें, भाई इस वक्त से इस वक्त आपका आपकी मुलाकात करना चाहता हूं, ठीक है। तो हमारे यहां जो मिसअंडरस्टैंडिंग जो पेश आती है, कभी कभार होता है मुलाकात का वक्त शुरू का हो जाता है मगर एंडिंग का नहीं मालूम होता, साहब तो आ गए 10 बजे आना तो आ गए मगर जाने का टाइम फिक्स ही नहीं है, हो सकता है साहब खाना में कोई काम हो। और इत्तेफाक से पैगंबर इस्लाम ने अमली तौर पर यह भी बता दिया कि साहब खाना को भी चाहिए कि वो मुरव्वत से काम ना ले, यानी अगर कोई मेहमान आ रहा है और वो मेहमान को पजीरिश करने की ताकत नहीं रखते या उस वक्त वो मुनासिब नहीं होता तो फौरन कहते भैया देखो ये वक्त हमारे लिए मुनासिब नहीं है, फिर इंशाल्लाह कल मिलेंगे, परसों मिलेंगे, फिर कभी मिलेंगे। तो हम क्या करते हैं, तकल्लुफ में बुला लेते हैं और दिल दिल में कुटते रहते हैं भाई यही वक्त है इनको आने का, तो गीबत भी हो गई, तोहमत भी हो गई, सारे गुनाह इसी में आ गए, तब उस वो भी गुनहगार ये भी गुनहगार। खुदा चाहता है, कुरान चाहता है, पैगंबर चाहते हैं कि जिंदगी गुजारे तो सीधी सीधी जिंदगी गुजारे, कंट्रडिक्शन ना हमारी लाइफ में। और हम देखते हैं कि भाई ये हमारा दिल नहीं मानता,
हमारे यहाँ सुना होगा ना, ये तो बहुत ही मशहूर जुमला होता है, हाँ ये ठीक है वो कहते हैं मगर हमारा दिल नहीं मानता। दिल आपका कहां से आ गया? अल्लाह ने कुछ कहा है, कुरान में कुछ लिखा है, पैगंबर ने कुछ बताया है, मगर हमारा दिल नहीं मानता, तो खाक हो उस दिल पर जो पैगंबर की बात को न माने। ये कंट्रडिक्शन हम अपनी जिंदगी में देखते हैं, तो इसी को सुधार का नाम है दीन, कि भाई अपनी चाहतों को अहले बैत की चाहतों पर कुर्बान करें। जनाब सलमान के सिलसिले में मिलता है कि वजाला हवाहु हवा अमीर मोमिनीन, बहुत तवज्जो चाहता हूं अज़ीज़ान मोहतरम साहिबान विला का मजमा है। जब सलमान को क्यों मिलना अहले बैत कहा गया? यूं ही नहीं कहा गया, ज्यादा नमाज पढ़ते थे नहीं, ज्यादा रोजे रखते थे नहीं, कहा ये फिजिकल मेहनत ये मजदूर करते हैं, अकलमंद मजदूरी नहीं करता, अकलमंद मजदूरी नहीं करता, अकलमंद ऐसा काम करता है जो कम इन्वेस्टमेंट हो ज्यादा प्रॉफिट हो। अकलमंद तो यही करता, सलमान का तो यही पूरा इम्तियाज था। सलमान को क्यों मिलना अहले बैत कहा गया? जाला हवा हो हवा अमीर मोमिनीन, यानी अपनी मर्जी को अमीर मोमिनीन की मर्जी करार दिया, यानी फिर ये नहीं देखा कि सलमान क्या चाहता, नहीं ये देखा कि अली क्या चाहते हैं, जैसे अली चाहते हैं वैसे सलमान करेंगे। यही तो मिन्ना अहले बैत, भाई फर्क सलमान और बुजुर्ग का क्या है? और नाजुक मंजिलें, ये कहा जाता है 9 दर्जे पर 10 दर्जे पर, ये 10-9 नंबर कुछ नहीं है, ये मतलब वो बड़े हैं ये छोटे हैं। फर्क कैसे मालूम होगा? मौलाए कायनात के गले पर रस्सी का फंदा पड़ा, सुभान अल्लाह, तारीख का अलमिया है, मौलाए कायनात के गले पर रस्सी का फंदा पड़ गया। सलमान भी बैठे हैं, अबूजर भी बैठे हैं, अबूजर को जला रहा है, सलमान मौला के गले पर रस्सी का फंदा, तू मुस्कुरा रहे हो? कहा अबूजर जज्बात में ना आना, जो फाते खैबर और खंदक हो इन भगोड़ों को खुद निमट सकता है, अगर अली खामोश है तो कुछ ना कुछ मसलहत है। सलमान जहां हवा हो हवा अमीर मोमिनीन, यानी सलमान खुद से नहीं करेंगे, उधर इशारा हो तब करेंगे। यही तो फर्क है अबूजर और सलमान में, अबूजर जज्बात में आ जाते, सलमान कहते नहीं मेरे कुछ जज्बात ही नहीं है, मैं जो कुछ करता हूं वो देखता हूं इशारा क्या होता है, उनकी मर्जी क्या होती है। तो यही तो फर्क है, तो जितना हम अपनी मर्जी को अहले बैत की मर्जी पर कुर्बान करेंगे उतना हम अहले बैत से करीब होंगे। तो हर एक का दर्जा ईमान का अलग अलग होता है, मैं किसी का -0, किसी का 0, किसी का +1, किसी का +2, बहरहाल खुद जाने, हम अपने आप का जायजा ले सकते हैं। इसीलिए तो कहा गया तफक्कुर साअतिन अफ़ज़लु मिन इबादति 70 सना, एक घंटे की सोच 70 साल की इबादत से बेहतर है। भाई इबादत किए जा रहे हैं, इबादत किए जा रहे हैं, भाई सोचो क्यों इबादत कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं इबादत में, ये भी तो सोचो, गौर से करो, तो कहीं ऐसा ना हो कि बहुत मेहनत में कम तुम्हें उजरत मिल रही है। सोच लो, गौर से गौर कर लो अपनी जिंदगी का जायजा, लो कि कम इबादत में बहुत तुम्हें नफा मिले, बहुत ज्यादा सवाब मिले, का सवाब काउंटेबल नहीं होता। मैंने अर्ज किया कि इस दुनिया की जरूरतें और उस दुनिया की जरूरतें बहुत फर्क है। यहां अगर आपसे कहा गया है कि आपको वहां पर हर सलवार पर महल मिलेगा, ये मत सोचिए कि बहुत ज्यादा मिल रहा है, नहीं नहीं नहीं, वहां की जरूरतें बहुत ज्यादा है, सवाब मैक्सिमम ले जाइए। भाई आपको दो दो चार वाली बात बताता हूं, देखिए कैलकुलेशन आप अच्छी तरह जानते हैं, दुनिया में कितने साल है आप? कोई नहीं बता सकता, 40 साल 50 60 70 80 100 125 150, उसके बाद तू कहेंगे मौलाना ये दुआ नहीं बद्दुआ है। ये किसी नबी के जमाने में लोग आए नबी के पास और उन्होंने कहा कि आपके और तुम मुस्तजाब दुआ है, आप जो दुआ करेंगे कबूल होगी, कहो मौत उठा ले, खुदा से कहो कि मौत उठा ले। उस नबी ने कहा परवरदिगार ये कौम मुझसे मुतालबा करती है मौत को हम हमारे दरमियान से उठा ले, तो अल्लाह ने कहा मौत उठा लिया। अब दादा परदादा उनके ऊपर के जद और पड़े पोते और पोते उनके, इतना मुश्किल हो गया रहना, भाई कब तक रहेंगे, सुबह उठते हैं शाम होती है, फिर सुबह उठते हैं शाम होती है, बेजार हो गए। आए फिर उस नबी के पास, कहा या रसूल अल्लाह अब फिर दुआ मांगो कि मौत वापस आ जाए। यानी अगर 100 साल से ज्यादा 150-200 साल मांगते हैं तो हम कहते हैं ये दुआ नहीं बद्दुआ है, हम जल्दी जाना चाहते हैं, बस यही दुनिया है, इससे ज्यादा नहीं है। इस छोटी सी दुनिया में जाना कहां है? इटर्नल लाइफ,
خالدین فیہا, خالدین کے معنی اچرنل, یعنی کوئی اینڈ نہیں ہے. تو لمیٹڈ لائف میں آپ کو آزوخہ تہیا کرنا ہے اچرنل لائف کے لیے. میں چھوٹی مثال دیتا ہوں, انشاءاللہ آپ کو کوئی آپ پرپوز کرے کہ کل چلے انشاءاللہ کربلا کے لیے, انشاءاللہ زور سے کہیے انشاءاللہ, ماننے میں کوئی کمی مت کیجیے. میں نے کہا کسٹمر سے خدا سے مانگنے میں کبھی کمی مت کیجیے. کسٹمر سے مانگیں گے تو آپ کا بزنس اچھا ہوگا, خدا سے مانگیں گے تو آپ کے دین و دنیا آباد ہوں گے. اگر کوئی پروپوز کرے کہ تمہیں کربلا لے جائیں گے, بس دو چار گھنٹے ہیں آپ تیاری کر لو, آپ کا دوست آ رہا کریں چلیں تھوڑا پارک کی سیر کریں, کچھ آٹی کریں, آپ جائیں گے. تو ایک لمیٹڈ ٹائم ہے, ٹائم محدود ہے, بہت امپورٹنٹ سفر کی تیاری کرنا. نہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے, بس عزیزو یہی دنیا ہے ہماری, یہ لمیٹڈ ٹائم ہے. آخرت کا سفر کرنا ہے, کتنا بڑا ہے ایٹرنل لائف, ہمیشہ کے لیے ہمیں جانا ہے. کتنا آزوکا چاہیے معلوم نہیں, بہت چاہیے. تو یہ رحمت پروردگار ہے, یہ رحمت پروردگار ہے کہ کم عمل پہ بہت زیادہ جزا دے دیتا ہے. ورنہ ہم لوگ اس چھوٹی سی زندگی میں اتنے آزوکا فراہم نہیں کر پاتے تھے کہ آخرت میں ہم ہمارے کام آئے. نہیں, کہ چھوٹے عمل میں یا من یم بلل یسیر, یعنی بہت آسانی سے قبول کر لیتا ہے, اور یوکتی آنل کرتی اور بہت زیادہ دے دیتا ہے. کم عمل پہ بہت زیادہ جزا خدا دینے والا, یہ رحمت پروردگار ہے. قاضی لوگ بیلنس برقرار کریں دنیا اور آخرت میں, یعنی آپ کی دنیا بھی آباد رہے آخرت بھی آباد رہے, نہ دنیا چھوٹے نہ آخرت چھوٹے. دنیا کو چھوڑ کے آخرت لے لینا شاید یہ آسان ہے, پھر بھی وہ آدمی عاقل ہے اس لیے کہ بیٹر کو لے رہا ہے. آخرت کو چھوڑ کے دنیا لے لینا یہ بھی بہت آسان ہے, یہ تو بہت احمق ہے اس لیے کہ بہت چھوٹی چیز کے لیے اپنی جان دے دی. دونوں کو ساتھ لے, دنیا بھی لے آخرت بھی لے. شب جمعہ ہے, سورہ جمعہ میں آپ کیا پڑھتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اے صاحبان ایمان, جب جمعہ کی آواز بلند ہوتی ہے, جمعہ کی اذان کی آواز بلند ہوتی ہے, تو اپنے کام دھام کو چھوڑ دو, بس آؤ دوڑو, جاؤ نہیں دوڑو ذکر خدا کی طرف, یعنی نماز کی طرف. وذر البیع, تجارت کو چھوڑ دو, اس تجارت میں برکت نہیں ہے. اگر جانو تو یہی تمہارے لیے بہتر ہے. اگر اتنا کہہ دیتا تو ہم کہتے ہیں دین آیا ہے, اسلام آیا ہے آخرت کو آباد کرنے کے لیے. مگر آگے بڑھ, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, جب نماز ختم ہو جاتی ہے تو بیکار باتوں سے مت بیٹھو, مسجد میں بیٹھیں گے تو آپ کا نقصان ہوگا, نکل جاؤ پھیل جاؤ. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, فضل خدا کو تلاش کرو, روزی تلاش کرو, اللہ دینے والا ہے. یعنی نہ نماز آپ کی روزی کی تلاش سے آپ کو باز رکھے, نہ روزی کی تلاش آپ کو نماز سے باز رکھے. ادھر کرا وزر البیع, تجارت کو چھوڑو نماز کے لیے جاؤ, اور جب نماز ختم ہو گئی تو کہ چھوڑ دو مسجد کو, جاؤ فانتشروا فی الارض, زمین میں پھیل جاؤ. وابتغوا من فضل اللہ, فضل خدا کی تلاش کرو, رزق خدا کی تلاش کرو, خدا دینے والا ہے. یہ کتنا بیلنس ہو گیا. مولا کائنات جب دارالخلافہ کو چینج کیا مدینے سے کوفہ لے آئے, پہلی مرتبہ صاحب کے ساتھ گئے مسجد, مسجد کوفہ میں. بہت توجہ سے سنیے گا اس کو. مسجد کوفہ میں وارد ہوئے, دیکھا کچھ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں, اور سے دیکھا نماز کے بعد پھر نماز, نماز کے بعد پھر نماز. پوچھا مولا نے کہ یہ کون ہے, تو لوگوں نے بتایا رجال الحق, یعنی یہ مردان خدا ہیں, یعنی عبادت گزار بندے ہیں, بڑے ہیں ریسپیکٹبل. کیا کرتے ہیں مردان خدا؟ مولا نے پوچھا یہ مردان خدا کیا کرتے ہیں؟ کہ یہ عبادت کرتے ہیں. اچھا, ان کی روزی روٹی کون دیتا ہے؟ تو لوگوں نے کہا مولا یہ ہمیں سعادت ہے, ہم میں سے ہم ان کی روزی روٹی پہنچا دیتے ہیں. مولا نے پوچھا اچھا آپ لوگ ان کی روزی پہنچا دیتے ہیں, رزق دیتے ہیں ان کو؟ ہاں. اگر آپ لوگ بند کر دیں تو یہ کیا کریں گے؟ اگر آپ روٹی دینا بند کر دیں گے تو یہ کیا کریں گے مردان خدا؟ تو لوگوں نے کہا یہ صبر کر لیں گے, ملے گا تو کھا لیں گے, نہ ملے تو صبر کر لیں گے. خدا کی قسم مولا کائنات ہی جملہ کہہ سکتا ہے, ہم اور آپ کہیں گے تو دار پر چڑھا دیں گے لوگ. مولا نے کہا یہ تو کوفے کے کتے بھی ہی کرتے ہیں, ملا تو کھا لیا, نہ ملا تو چھوڑ دیا. یہ تو کوئی کمال نہیں ہے, مردان الہی, مردان خدا, تو کوفے کے کتے بھی تو یہی کرتے ہیں, دالو تو کھا لیتے ہیں, روٹی نہ دو تو چپ رہ جاتے, صبر کر لیتے ہیں. پھر انہوں نے جملہ ارشاد فرمایا, بہت ملعون
من القى كله على الناس ملعون ہے وہ شخص جو اپنی بوجھ کو دوسروں کے کندھوں پہ ڈال دے. یہ ہے اسلام. عبادت کر رہے ہو اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, ثواب لوٹنا چاہتے ہو نا لوٹو, مگر اپنی ذمہ داری چھوڑ کر ثواب نہیں لوٹ سکتے. نہ نماز تمہیں اپنی ذمہ داری سے روک سکے اور نہ ذمہ داری نماز سے روک سکے. نہیں, نماز کے وقت پر نماز پڑھو, مگر ذمہ داری جب آتی ہے تو ذمہ داری ادا کرو. مولا ششم امام ششم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ایک شخص پہنچا اور کہا میرا بھائی مالدار ہے, گھر وسیع ہے, سب کچھ ہے, اس کی بیوی بچے ہیں, مگر وہ کوہستان کا رخ کر چکا ہے, وہاں عبادت کرتا ہے. جب ہم پوچھتے ہیں کہتا ہے یہ زہد ہے, تقویٰ اختیار کرنا چاہتا ہوں. امام نے اس کو پکڑ کے لاؤ, اس کو پکڑ کے لاؤ. جب لائے سامنے کہا تو مجھ سے زیادہ تقویٰ رکھتا ہے, دیکھ میرا گھر بھی ہے, میرے بیوی بچے ہیں, جو مجھ سے زیادہ بڑھنا چاہتا ہے, آگے بڑھنا چاہتا ہے. کہا نہیں, اجتماع میں رہ کے جو تقویٰ اختیار کرتا ہے وہ تقویٰ ہے, دور بھاگ کے تقویٰ تقویٰ تھوڑی ہوتا ہے. دیکھیے ایک وقت میں کہتا ہوں کہ نعوذ باللہ میں شراب نہیں پیوں گا, اس لیے کہ نہ کوئی مجھے شراب آفر کرتا ہے نہ میرے پاس کوئی شراب ہوتا ہے. میں کہوں گا تو کوئی کمانڈ کی بات نہیں ہے. وہ آدمی جو پارٹیوں میں جاتا ہے, ایک ینگ ہے جو پارٹیوں میں جاتا ہے, دوست احباب ہوتے ہیں, وہاں شراب بھی ہوتا ہے ٹیبل پر, میز پر, سب کچھ فراہم, کوئی رکاوٹ نہیں. وہ کہتا میں شراب نہیں پیوں گا, وہ کمال کی بات ہے. اگر ایک بوڑھا کہتا ہے میں برائی نہیں کرتا تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے. ایک جوان تمام تر وسائل فراہم ہونے کے بعد کہتا ہے کہ میں برائی نہیں کروں گا تو وہ قابل احترام ہے. کہ یہی ہے دنیا. کہ تقویٰ یہ ہے کہ انسان اختیار رکھتے ہوئے اپنے آپ کو بچائے, عدالت برقرار کرے. سیرت رسول یہی بتاتی ہے کہ دیکھو شیل پر اپنا قبضہ جمع کے اس کو پکڑ کے سمجھو کہ یہی اسلام ہے. نہیں, اسلام کے اصولوں کو دیکھو. اگر اصولوں سے ہٹ جاؤ گے یہ تمہیں شیل اور یہ چھلکا کچھ نہیں بتا سکتا, بچا نہیں سکتا. نمازیں پڑھتے رہو گے, روزے رکھتے رہو گے, قرآن پڑھتے جاؤ گے. جنگ نہروان میں, جنگ نہروان مولا کائنات خوارج کے خلاف جنگ لڑی تھی, کل جنگ نہروان تھی, آج رات بس مولا ٹہل رہے ہیں صحابی کے ساتھ. ایک گھر سے بہترین تلاوت قرآن کی آواز آئی, بہترین آواز. صحابی نے کہا مولا اس کا مقام تو جنت بہت اونچا ہوگا. مولا نے کہا کل دیکھ لینا اس کا حشر کیا ہوگا. تو جنگ نہروان ختم ہوئی, مولا نے اس صحابی کے ہاتھ کو پکڑا, لے گئے اس کے جنازے پر, دیکھا یہ مقتول مولا کائنات, مولا کائنات نے اسے قتل کیا تھا ہمارے خلاف اس نے. اب کیا بتاؤ اس کے بارے میں, جنت میں اس کا کہاں مقام ہوگا؟ کہ تو جہنمی ہے. کب قرآن کی تلاوت کر لینا کافی نہیں ہے, نماز کا پڑھ لینا کافی نہیں ہے, حج کا چلے جانا کافی نہیں ہے. حج کے فلسفے کو سمجھے, نماز کے فلسفے کو سمجھے, رکن نماز, روح نماز, روح حج کو سمجھے. یہی تو فرق ہے. ہم کہتے ہیں جناب فرزدق تم پر ہمارا لاکھوں سلام, بہت بڑی شخصیت ہے جناب فرزدق کی. کتنی بڑی شخصیت, نوحے لکھنے والا, مرثیہ لکھنے والا, اہل بیت علیہ السلام کے فضائل و مسائل کو بیان کرنے والا, بہت بڑا شاعر ہے, احترام اپنی جگہ, مگر فرزدق تم کربلا کے شہداء کی برابری نہیں کر سکتے. کیوں؟ کہا یہ فرزدق کوفے سے نکل رہے تھے, مکے کی طرف جا رہے تھے, حج کرنے جا رہے تھے, بہت بڑا کام کرنے جا رہے تھے. ادھر مولا حج کو عمرے میں بدل کے آ رہے تھے, ملاقات ہوئی راستے میں, گفتگو ہوئی, حج کے احکام کو پوچھا, سب کچھ مان لیا, سب کچھ جان لیا. اس کے بعد کوفے والوں کو ڈیفائن بھی کیا, پوچھا مولا نے کوفے والے کیسے ہیں, تو اس نے کہا سیوف ہوم علیہ و قلوب ہوم مار, تمہارے ان کے دل تمہارے ساتھ ہیں مگر ان کی تلواریں تمہارے خلاف ہیں. سب کچھ جان لیا, مگر میں پوچھوں گا اے فرزدق تو یہ بھی تو سمجھ لیتا کہ حج کے لیے جا رہا ہے, امام حج چھوڑ کے آ رہا ہے, امام کی میت میں نہیں جانا ہے تمہیں. یہی تو بڑا مسٹیک تھا فرزدق کا. بہت محترم شخصیت فرزدق کی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, مگر کربلا کے شہداء سے کمپیئر کریں گے, جون کا کمپیئر کریں گے تو جون کا مقابلہ نہیں ہو سکتا, زہیر کا کمپیئر کریں گے تو زہیر کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کہ انہوں نے حج جو نماز ہو زکات ہو خمس کو بالائے طاقت رکھا. کیوں؟ کہ جب تک امامت اور ولی خدا کی ہمراہی نہ ہو, نہ حج حج ہے, نہ خمس خمس ہے, نہ زکات ہے. ولی خدا کی ہمراہی نہ ہو تو نہ تمہیں دنیا ملے گی, نہ تمہیں دین ملے گا. کہ یہ روح عبادت ہے, یہ روح حج ہے, یہ روح ہے, یہی تو اساس ہے, یہی تو سیرت نبوی ہے. کہ سیرت کو بچانے کا کام حسین ہے,
हुसैन नाम है सीरत नबवी को बचाने का, यानी किसको, नमाज को नहीं, नमाज की एक्सरसाइज को नहीं, नमाज के तरीके को नहीं, नमाज की रूह को बचाने का। इसलिए कि दोनों तरफ भी नमाजें होती थी, दोनों तरफ भी अजाने होते थे, दोनों तरफ भी कुरान की तिलावत थी। यहां तक कि जो हमला शुरू हुआ, पहला हमला ये जुमला कह के चलो तुम्हें जन्नत की बशारत मिलेगी, जन्नत की बशारत देते हुए हमले का आगाज हुआ। दोनों तरफ नमाजें हो रही थी, मगर कौन सी नमाजें, एक तरफ बेरूह नमाजें, एक तरफ रूह वाली नमाजें। हुसैन ने मोहलत मांगी थी, एक रात की मोहलत मांगी थी, क्यों, कब इनको बता दे, इनको बता दे कि जंग में नमाज को पोस्टपोन किया जा सकता है, नमाज जोर असर का वक्त वसी है ना, वक्त है अभी, तो मौला पोस्टपोन कर सकते थे नमाज को। जब अबू सुमामा साइदी तशरीफ लाए और मौला की खिदमत में अर्ज की, मौला वक्त नमाज है, तो मौला ने कहा तुम्हें रोज़े क़यामत अल्लाह नमाज गुजारों में शुमार करेगा। ऐन उसी वक्त नमाज को पढ़ के बताया कि देखो तुम जिससे जंग कर रहे हो, जिससे जंग कर रहे हो, जिसका मुकाबला कर रहे हो, वो नमाज को कायम कर रहा है। तो पोस्टपोन कर सकते थे, मौलों का इख्तियार था, मगर मौलों ने ऐन वक्त पे नमाज पढ़ के बताया कि देखो नहीं, मैं रूह नमाज को बताना चाहता हूं कि रूह नमाज क्या होती है। तो अज़ीज़ो बस करबला इसी का नाम है, करबला रूह इस्लाम को, रूह सीरत नबी को उजागर करने का नाम है। कहा कभी जाहिर पे धोखा ना खाना, फलसफे को समझो, इस्लाम के हकीकत को समझो, इस्लाम के उसूलों को समझो, जब उसूल तुम्हारे साथ होंगे तो फुरूक खुद बखुद आपके साथ आ जाएंगे। एक एक कदम करबला में, एक एक इकदाम करबला का, देखिए इमामत की पासदारी, कोई ऐसा नहीं जो बगैर इजाजत के मौला की मैदान जंग पे गया हो। करबला की पूरी तारीख पढ़िए, कितना नज्म हाकिम था करबला में, बगैर मौला की इजाजत के। जज्बात बहुत होते हैं, देखिए किसी बुजदिल को तलवार थमा के मैदान में भेज देना उतना ही बड़ा जुल्म है उस पर, जितना कि एक बड़े शुजा बहादुर को जंग से रोक लेना। सब्र की ताकत चाहिए, इसीलिए मौला अब्बास को बाबुल हवाइज का लकब मिला था। क्यों, इसलिए कि जो जज्बात मौला अब्बास के थे, उन्होंने जज्बात को कंट्रोल किया, दबा दिया जज्बात को, सिर्फ इसलिए कि मौला की बात हाकिम रहे, वली खुदा की बात हाकिम रहे, इमाम की बात हाकिम रहे, नज्म बरकरार रहे, इमाम की इजाजत के बिना कुछ ना हो। जब खैमे हटाए गए तो मौला अब्बास को जलाल आया था, करबला की तारीख बदल जाती अगर मौला अब्बास को इसने जहाद मिल जाता, मगर का नहीं। यहां करबला जीतना मकसूद नहीं है, इस्लाम को बचाना मकसूद है। अगर पानी पर फतह कर लेना मकसूद होता तो कभी का फतह हो गया होता, मगर यहां उसूलों को समझाना मकसूद है, इस्लाम को बचाना मकसूद है। आजादारों, बस जनाब अब्बास का जब नाम आता है तो चाहने वालों की कैफियत बदल जाती है। कितनी अकीदत होती है मौला अब्बास के सिलसिले में, ताली तिल मासूम, मासूम 14 है ना, इसका मतलब है नहीं कि इसके अलावा मासूम नहीं है, इसमें कोई शक नहीं कि जनाब अब्बास मासूम है, इसमें कोई शक नहीं कि जनाब ज़ैनब औलिया मका मासूम है, मासूम है कुम, मासूम है बहुत से मासूम है, मगर ये 14 अल्लाह की तरफ से फिक्स है, उनका मकाम अलग है। ये तालीतिल मासूम का लकब मिला, यानी अगर मासूम से हटकर अगर कोई शख्सियत है जो मासूम के हम पंदा है तो जनाब अब्बास। क्या शख्सियत है जनाब अब्बास की, मौला कहना सारी जिंदगी इबादत की। मारिफत के साथ आप आंसू गिराइए, सारी जिंदगी इबादत की, अल्लाह से कुछ नहीं मांगा, अल्लाह से कुछ नहीं मांगा। मौला कायनात मांगते हैं तो एक चीज मांगते हैं, कब परवरदिगार मुझे ऐसा बेटा अता कर जो करबला में मेरे हुसैन के काम आ जाए। मौला चाहते हैं तो बस एक चीज, क्या वो क्या बेटा, काकिल जाओ अरब से बहादुर और शुजा खातून का इंतखाब करो जिसके बदन से अब्बास जैसा जरी और बहादुर पैदा। फातिमा किलाबिया का इंतखाब हुआ, आई फातिमा किलाबिया घर में, हसनैन के हाथों को जोड़ा का, बच्चों मुझे माँ कह के ना पुकारो, मैं आपकी कनीज। अल्लाह हू अकबर, जो भी इस दर पे आया अपने आप को झुकाया, तभी तो उनका सर बुलंद हुआ, का बच्चों मुझे कनीज कह के पुकारो, माँ कह के ना पुकारो। एक मर्तबा का वाकया है कि मौला कायनात बैतुल शरफ तशरीफ लाते हैं, क्या देखते हैं कि फातिमा किलाबिया रो रही है। फातिमा किलाबिया रोने का सबब क्या है, कुछ बताती नहीं, कहा मैं तुम्हारा शोहर हूं, हमराज हूं, बताओ क्या तकलीफ है।
तो जनाब फातिमे किलाबिया सर को उठाती हैं और फरमाती हैं, मेरे सरताज मौला मुझे फिर फातिमा कह के ना बुलाइए। जब फातिमा कह के बुलाते हो मैं देखती हूँ हसनैन का चेहरा उतर जाता है, वो अपनी माँ को याद करते हैं और जानों कतार होते हैं, आका आज की बात मुझे फातिमा कह के ना बुलाइए। कितना एहतराम है फातिमा का, फातिमा कह के ना बुलाइए। तो मौला ने कहा मैं तुम्हें फातिमा नहीं बुलाऊंगा, मैं कल से तुम्हें उम्मुल बनीन करके बुलाऊंगा। तो शादी हुई है कि बच्चे नहीं हुए, आप उम्मुल बनीन है, बेटों की माँ, आप क्या कह रहे हैं? ये राज है, वक्त पर तुम्हें मालूम हो जाएगा। ए उम्मुल बनीन, ये राज है जो वक्त पर तुम्हें मालूम हो जाएगा। जमाना गुजर गया, करबला में उम्मुल बनीन के चार बेटे मौला हुसैन की नुसरत के लिए आ गए, उनमें जनाब अब्बास हैं जो पेश पेश है, मौला की गुलामी कर रहे हैं, कभी भाई करके नहीं बुलाए। जब भी बुलाया का आका आका हुसैन आका हुसैन, भाई करके नहीं पुकारा। का जनाब अब्बास है जो मुती है, इताअत गुजार है, जहां हुक्म हो वहीं पर अमल करेंगे, जितना हुक्म हो उतना ही करेंगे, अपने जज्बात को दबाते हैं, अपनी शुजात के जौहर दिखाने का मौका नहीं मिला, न सही, मगर हुसैन की बात रायगा न जाने पाए। अल्लाह अकबर। एक वक्त ऐसा भी आया कि यही अब्बास जरीन मौला की खिदमत में आते हैं, कहा आका अब तो इजाजत दीजिए। कहा क्या हुआ अब्बास? आप तो परचम है, परचमदार हो आप, तो आलमदार हो, लश्कर के आलमदार हो। तो अब्बास जवाब देते हैं, खुदा की कसम आजादारो सुन सको तो सुनो। कहा आका अब वो लश्कर ही कहा जिसकी मैं आलमदारी कर सकूं, लश्कर तो राय खुदा में लुट चुका। कभी गुफ्तगू हो रही थी आका और अब्बास के दरमियान, खैमों से आलतज की आवाज बुलंद हुई, आलतज की आवाज बुलंद होना था। जनाब हुसैन ने कहा भैया अब्बास जाओ जरा बच्चों के लिए पानी की सबील करो। अब्बास आए, मशकी से सकीना को लिया और इसने जहां तलब किया, एक मरतबा गए मैदान में, अब्बास पानी लाने के लिए जा रहे हैं, अब्बास किसकी मजाल जो अब्बास को रोक सके। अब्बास ने कहीं नैजा नहीं उठाया, अब्बास ने तलवार नहीं चलाई, मगर अब्बास की निगाहें हैं जो दुश्मन की फौजों को दूर दूर तक ढकेल रही है, यहां तक कि अब्बास नहर फरात तक पहुंच चुके। इधर बच्चों की सदाएं हैं, अलतर की सदाएं हैं, जनाब सकीना बच्चों को इकट्ठा करके कहती है देखो बच्चों अभी हमारा चाचा पानी लाने गया है, अभी थोड़ी देर में पानी मिल जाएगा। सब बच्चों की यही जिम्मेदारी है अजादारों, ये अब्बास है जो खेमे की तरफ रवा दवा है। एक रिवायत में लिखा है कि जब एक नेकवार हुआ दाहने बाजू पर, अब्बास को कोई गम नहीं हुआ, अब्बास ने रजस पड़ा कि अगर मेरा दाहना हाथ कलम होता है तो मैं बाएं हाथ से हिमायत करूंगा। अलग को मस्तीजा को बाएं हाथ में लिया और रवा दवा है। एक मरतबा शकी ने बाएं हाथ को कलम किया मगर अब्बास की हिम्मत खत्म नहीं हुई, मस्तीजा को दांतों में दबा और वो अब्बास जा रहे खेमों की तरफ। अब्बास की आस नहीं टूट रही है, किसी मलून ने एक तीर को मस्तीजा से पैवस किया, इधर पानी बहना शुरू हुआ, उधर अब्बास की उम्मीदों पर पानी बह गया। अब अब्बास कह रहे मैं जाऊं खेमे की तरफ तो क्या करूं। अब्बास ने अपने रुख को मैदान की तरफ दौड़ाया, कयास किया अब मुझे खेमा जाना नहीं है, अब्बास की तरफ जा रहे हैं। जजा कुम रब्बुकुम खैरा जजा, हमें खुद किसी गम में डालो ना खुदा सिवाय मेरे हुसैन के। बस आखिरी जुमलात है और सत्य मजलिस अजादारों, जब भी कोई शहीद घोड़े से गिरा है अपने हाथ में फेंका मगर रिवायत के जुमले ये है अब्बास के बाजू में कट गए।
बता अला अलग अलग अलग।